Hello guys, welcome to Unacademy Catalyst. Please hit the like button and subscribe to the channel. In today's session for Unacademy Catalyst, we will be discussing Venn diagram. And I'm Shashant Rathod. Before starting the session, some important information regarding Unacademy Catalyst and Unacademy. You can follow Unacademy Catalyst, Unacademy Catalyst YT, and Unacademy Catalyst Learner on Telegram, which are the official channels where you will be getting notified for all the classes, courses, and all the upcoming Unacademy Catalyst YouTube session, as well as for the quizzes which are getting conducted by Unacademy educators daily. And now some important information regarding Unacademy. The new batches which are getting launched on Unacademy for CAT 2022 and MAT and for CAT 2021. From 25th of August, AM for CAT 2022 and OMATs has already started, in which Harsha sir, Shruti Kaur ma'am, Sagar Dhakkar sir, and Samir Ahmed sir are conducting the classes. And from 28th of August, which is today, Aspire for CAT 2022 and NMAT 3.0 are starting, in which Amit Surana sir, Dipanshu Garg sir, Juhi Narula ma'am, and Satish Kumar sir are conducting the classes. And again, from 28th of August, we have Practice Drills 3.0 for CAT 2021, in which Bhagyashree Ghosh ma'am, Lokesh Agarwal sir, Karishma Manwani ma'am, and Parikshit Sakya sir are conducting the classes. If you have Plus or Iconic subscription, you can directly enroll into these batches either through app or through website. If you don't have one, then you can go for the Plus plan. You can use my referral code RathorLife, through which you will be getting a 10% off. Then we have Plus subscription for MBA aspirants for CAT 2021 and OMATS 2021. You can go for 6 month subscription and it will cost you 16,400. And for CAT 2022 and for CAT 2023, we have 12 month plus 3 month plan. If you're planning to go for CAT 2022 and 23, you can go for these plan, as well as you can go for an 18 month plan if you're planning to go for CAT and OMATS 2022. Then we have Iconic subscription. In Iconic subscription, you will be mentored by a graduate from a top B school. Your mentor will be guiding you throughout your preparation. All benefits of Plus are included. 1:1 doubt solving expert, 1:1 live concept discussion with expert, 1:1 live mentorship, book slot as per your convenience. For CAT and OMAT 2021, you can go for 6 month Iconic plan. Whereas best pick for CAT and OMAT 2022, Iconic subscription, you can go for 12 months. As well, for 23, you can go for 24 month plan at 60,000. If you want to go for Iconic subscription, again, you can go for my referral code RathorLife, through which you will be getting a 10% off. Then MBA 2021 mock test marathon. Last push basically is high time. You should give more and more mocks now to score more in CAT and improve your performance. Two full length mocks test for CAT per week, three sectional tests LIDI, QA and VRC, one test each per week, two full length mock tests for OMATS per month, detailed video analysis of all mock and sectional tests. Enroll now. And you can go for 6 month Iconic subscription at 25,800 for CAT 2021 and OMAT. A big surprise awaits you. Unacademy CAT Mega Combat is here for you. This time we hope you get lucky. Be a part of the lucky draw and 250 participants will be rewarded with big prizes. What are you waiting for? Basically, you can enroll for free and you can use, while enrolling, you can again use my referral code RathorLife. Then let's start with the session now. Venn diagrams basic. We will be covering Venn diagrams basic and some portions of major type in today's session. Generally, there is double Venn diagram. Double Venn diagram means when there are two variables or there are two subjects whom the whole question is revolving around. Then we have triple diagram. It means we have three variables. Then maxima and minima question can be based on double as well as triple Venn diagram or two variable, three variable. Then four Venn diagram, it means when you have four variable, and then we have six variable. It means you have six components around which the question is revolving. I'll be explaining in detail two variable, three variable, four variable, six variable.
let's start the two variables. Okay, for example, suppose there are two subjects. Basically, there's a classroom. For example, there's a classroom. There are students A and B, and they're participating in some competition. For example, classroom has total number of 100 students, but student participating in A is 80 and student participating in B event is 60. अब इसी जगह वेन डायग्राम बनाने जाए जो क्लासरूम के जो टोटल 100 बचे हैं इसको हम हमेशा क्या बोलते हैं यूनिवर्स इट इज डिनोटेड बाय कैपिटल यू वेयर एज ए एंड बी कैन बी डिनोटेड बाय आर द टू सेट्स और टू वेरिएबल्स जो पार्ट होंगे अब एवरी वेन डायग्राम क्वेश्चन हैज टू इंपॉर्टेंट थिंग्स हर वेन डायग्राम के क्वेश्चन में दो इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं फॉर एग्जाम्पल यू हैव यूनियन एज वेल एज इंटरसेक्शन इंटरसेक्शन इज वेन देयर कॉमन बिटवीन द वेरिएबल इंटरसेक्शन का मतलब होता है जो चीजें कॉमन होती है बिटवीन द वेरिएबल्स एंड यूनियन इज बेसिकली द सम और अगेन यू कैन से इट एज और नाउ अगर हम इसको डायरेक्ट फॉर्मूला से क्वेश्चन करते हैं फॉर एग्जाम्पल एन ऑफ ए यूनियन बी तो जो सबसे बेसिक फॉर्मूला यूज होता है वो होता है एन ऑफ ए जो हमारे पास है 80 एन ऑफ बी जो भी हमारे पास अवेलेबल है माइनस एन ऑफ ए इंटरसेक्शन बी अब एन ऑफ ए यूनियन बी मतलब क्लासरूम के जो टोटल बच्चे हैं वो 100 है एन ऑफ ए भी हमें पता है 80 प्लस 60 माइनस एन ऑफ ए इंटरसेक्शन बी एन ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल्स टू 40 अब इसी को अगर वेन डायग्राम में रिप्रेजेंट करेंगे ए बी अब यहाँ पे ए एंड बी हमारे पास दो वेन डायग्राम मतलब वेरिएबल्स हो गए अब हमारे पास इंटरसेक्शन अब इंटरसेक्शन वाला जो पोर्शन है दिस पोर्शन इज डिनोटेड बाय इंटरसेक्शन अब हमारा इस क्वेश्चन में जो इंटरसेक्शन आया वो आया 40 अब ए माइनस इंटरसेक्शन अगर हम ओनली ए की बात करें ओनली ए मतलब दिस जहां पे हम स्मॉल एक्स से दिखा रहे हैं ये आएगा ए माइनस इंटरसेक्शन ए इंटरसेक्शन बी से सिमिलरली जो वाई होगा ओनली बी को रिप्रेजेंट करेगा वाई वो आएगा बी माइनस ए इंटरसेक्शन बी से तो ओनली का मतलब रहता है जब कोई भी चीज दोनों पार्ट में हमारी कॉमन नहीं होती है तो उसके थ्रू हम निकालते हैं ये तो टू वाला केस हो गया अब इसके बाद हम डिस्कस करेंगे थ्री वाला तो ये मेजर पार्ट हो जाता है ओनली अब आते हैं थ्री वेरिएबल वाले में सपोज थ्री वेरिएबल वाला वेन डायग्राम में दे रहा है थ्री वेरिएबल्स ए बी एंड सी ठीक है अब दिस इज फॉर ए दिस इज फॉर बी एंड दिस इज फॉर सी अब स्मॉल ए हम कुछ वेरिएबल चूज करेंगे स्मॉल सी D E F G ओके व्हाट डज E रिप्रेजेंट कभी भी आप तीन वाला वेन डायग्राम बनाते हैं तो व्हाट डज E रिप्रेजेंट E रिप्रेजेंट कॉमन अमंग ऑल थ्री और सिंपल भाषा में बोला जाए तो A इंटरसेक्शन B इंटरसेक्शन C जो आपका होगा वो E से रिप्रेजेंट होगा अब स्मॉल A जो होता है वो हमेशा रिप्रेजेंट करता है ओनली यहाँ पे ए को इफ देयर इज सम अदर वेरिएबल सम अदर नेम स्पोर्ट्स है कोई खाने का आइटम बनाया मैं वो स्मॉल बी अब स्मॉल बी पे आते हैं जो बी ई है जो बी ई वाला आपका पोर्शन होगा बी प्लस ई वो तो रिप्रेजेंट करेगा ए इंटरसेक्शन बी बट जो बी होगा वो रिप्रेजेंट करेगा ओनली ए इंटरसेक्शन बी को सिमिलर वे में अब आपका आ जाता है सी दैट रिप्रेजेंट ओनली नेक्स्ट वी हैव डी प्लस ई अब डी प्लस ई क्या होगा वो रिप्रेजेंट करेगा आपका ए इंटरसेक्शन सी बट जो डी होगा अगेन वो रिप्रेजेंट करेगा ओनली ए इंटरसेक्शन सी सिमिलरली अब ई प्लस एफ की बात करते हैं ई प्लस एफ क्या होता है ई प्लस एफ आपका रिप्रेजेंट करेगा बी इंटरसेक्शन सी बट एफ रिप्रेजेंट करेगा ओनली
इंटरसेक्शन सी। मेजर पार्ट खत्म। अब यहाँ पे जो सी है वो हमें ओनली सी को रिप्रेजेंट करता है, जहां पे जो जी होगा वो रिप्रेजेंट करेगा ओनली सी को। कई बार आपका ए प्लस बी प्लस सी, अब ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी प्लस ई प्लस एफ प्लस जी इज, ये जनरली इज इक्वल्स टू जो टोटल नंबर होता है डेटा में, बट कई बार ऐसा होगा ये आपका इक्वल नहीं होगा, तो देर कैन बी एन अदर वेरिएबल विच कैन बी टर्म्ड एज एक्स विच कैन बी नन ऑफ द थ्री, नन ऑफ द थ्री को वो बिलोंग करेगा, मतलब जो एक्स नंबर होगा वो तीनों में से किसी को भी बिलोंग नहीं करेगा, ना ए का पार्ट होगा ना बी का ना सी का, तब जो आपका टोटल होगा वो चेंज हो जाएगा। ए प्लस बी प्लस सी तो आएगा ही आएगा, एज इट इज ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी प्लस ई प्लस एफ प्लस जी इज इक्वल्स टू प्लस एक्स, देन तब वो टोटल का पार्ट बनेगा। ये कब होगा? जब आपके पास नन ऑफ द थ्री वाला ऑप्शन अवेलेबल होगा। तो ये हो जाता है हमारा तीन वेरिएबल वाला पार्ट मेजर। इससे ज्यादा भी आता है, बाकी इट कैन डिपेंड, अगर मैक्सिमम मीनिंग का क्वेश्चन होगा तो चीजें बदलेंगी। नेक्स्ट वी हैव फोर वेरिएबल वाला। अब हम करेंगे फोर वेरिएबल। अब जनरली जो फोर वेरिएबल वाला क्वेश्चन होता है, फॉर एग्जाम्पल सपोज वन, सपोज करो हमारा फोर वेरिएबल है, पहला एक्स ले लेते हैं, देन हम वाई लेंगे, देन डब्ल्यू और देन जेड। अभी भी ये पूरा नहीं हुआ, क्यों? जब हम इसको बनाएंगे तो इसमें थोड़ा चेंजेस आ जाते हैं, जैसे अगर हम इसको कवर कर दें, सिमिलरली और ये यहां से ऐसे चला जाएगा, ठीक है? इसका मतलब है जो ये वाला रीजन होता है ये कॉमन हो जाता है x और y में, ठीक है? ये वाला बिलोंग करेगा ओनली x को, ये वाला बिलोंग करेगा ओनली y को, ये इंटरसेक्शन हो जाएगा बिटवीन x इंटरसेक्शन y। सिमिलरली जो ये वाला रीजन होगा ये आपका w इंटरसेक्शन z हो जाएगा, ये ओनली z, सिमिलरली ऐसे यहाँ पे ये वाला रीजन रिप्रेजेंट करेगा W इंटरसेक्शन Y, ये वाला W इंटरसेक्शन X, ये वाला जो रीजन होगा ये 3 को बिलोंग करेगा, X इंटरसेक्शन Y इंटरसेक्शन Z। सिमिलरली ये वाला जो रीजन होगा ये आपका ऑल 4 को रिप्रेजेंट करेगा, क्योंकि यहाँ पे चारों का आ जाएगा, तो दिस रीजन विल रिप्रेजेंट ऑल 4। ऐसे करते करते सारे रीजन आपके इंटरसेक्शन और कॉमन रीजन को डिफाइन करेंगे। तो फोर वेरिएबल वाला विल डिस्कस। लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट क्वेश्चन गाइस। नाउ द क्लास टीचर हैज पोस्टेड टू क्वेश्चंस ए एंड बी टू द 160 स्टूडेंट्स ऑफ हर क्लास। 65 स्टूडेंट्स कुड नॉट आंसर क्वेश्चन ए, 80 स्टूडेंट कुड नॉट आंसर क्वेश्चन बी एंड 40 स्टूडेंट्स आंसर बोथ द क्वेश्चंस। How many students could not answer any of the two questions? A 30, B 25. Basically, आप देखे जाए तो two variable वाला question है, A और B पे base करता है हमारा question. Correct? अब two variable वाला question है, तो हम इसे आराम से solve करेंगे with diagram. अब total number of students कितने हैं? 160. अगर हम इसको अब solve करने जाए तो हमारे जो total students हैं वो है 160, करेक्ट? 65 स्टूडेंट्स कुड नॉट आंसर क्वेश्चन ए, तो ए नॉट ए, तो ये हो जाएगा ए बार कुड नॉट आंसर क्वेश्चन ए, ए बार हमें दिया है 65, बट इज ए बार रिप्रेजेंट जो अपोजिट टू ए होगा, तो ए आ गया 95। 80 स्टूडेंट कुड नॉट आंसर बी, तो बी बार भी पता है, जिन लोगों ने बी का आंसर नहीं दिया वो भी 80, बट बी का देने वाले भी 80, एंड 40 स्टूडेंट आंसर बोथ द क्वेश्चन, मतलब ए इंटरसेक्शन बी इज 40।
अब इसी को अगर हम वेन डायग्राम में रिप्रेजेंट करें ए, देन वी हैव बी, ए हो गया, बी हो गया, ए हमारे पास कितना है 95, बी कितना है 80 और इंटरसेक्शन कितना है 40। इफ इंटरसेक्शन इज 40 तो ओनली ए वाले कितने हो जाएंगे 55 और ये वाले कितने देंगे 40। हाउ मेनी स्टूडेंट कुड नॉट आंसर एनी ऑफ द टू क्वेश्चन। अब एनी ऑफ द टू मतलब जिन्होंने ए और बी दोनों गलत दिए, इन तीनों को ऐड कर दो, 55 प्लस 40 प्लस 40 कितना आया 135, करेक्ट। तो एन ऑफ ए यूनियन बी हमारा आया 135, 55 प्लस 40 प्लस 40। तो जिन्होंने एक भी आंसर नहीं किया तो वो कैसे निकलेंगे 160 माइनस 135 गिव्स यू 25। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आ गया 25। हाउ मेनी स्टूडेंट्स आंसर्ड ओनली क्वेश्चन ए, ओनली क्वेश्चन ए मतलब ये वाला 55 डायरेक्ट मिल गया। एग्जैक्टली वन क्वेश्चन, एग्जैक्टली वन मतलब जिन्होंने ए और बी दोनों आंसर नहीं, किसी ने ए आंसर किया हो और किसी ने बी आंसर किया हो, तो ए वाले हैं 55, बी वाले हैं 45। 55 प्लस 40, 95 इज द करेक्ट आंसर। तो गाइस अगर आप वेन डायग्राम बना के सॉल्व करते हैं तो क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो जाता है एज कंपेयर टू आंसर्स। नेक्स्ट ये वाला और भी आसान है, इन अ ग्रुप ऑफ 1000 पीपल। अब यहाँ पे भी हमें एन ऑफ ए यूनियन बी, अगर हम इंग्लिश को ए सपोज करें और हिंदी को बी, तो एन ऑफ ए यूनियन बी हमें पता है कितना है 1000, एन ऑफ ए भी हमें क्वेश्चन में गिवन है कितना है 700, एन ऑफ बी भी हमें पता है कितना है 500, करेक्ट। इफ ऑल द पीपल स्पीक एटलीस्ट वन ऑफ द टू लैंग्वेजेस एंड हाउ मेनी स्पीक बोथ द लैंग्वेजेस। अब इसमें हम डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकते हैं, एन ऑफ ए यूनियन बी इज इक्वल टू एन ऑफ ए प्लस एन ऑफ बी माइनस एन ऑफ ए इंटरसेक्शन बी। अब एन ऑफ ए यूनियन बी कितना हो जाएगा, ये तो हमें पता है 1000 है, ये 700 प्लस 500 माइनस एन ऑफ ए इंटरसेक्शन बी, तो एन ऑफ ए इंटरसेक्शन बी हमारा कितना आया 200। तो इसका आंसर कितना हो गया, हाउ मेनी स्पीक बोथ द लैंग्वेज 200। हाउ मेनी स्पीक एग्जैक्टली वन लैंग्वेज। अब एग्जैक्टली वन लैंग्वेज के लिए फिर हम फटाफट से वेन डायग्राम बना लेते हैं। ये हमें पता है 200 आया, ये वाला था ए 700, बी था 500, करेक्ट। ये बचा 500, ये बचा 300, 500 प्लस 300 कितना आ गया 800 और इसका आंसर हो गया 200 डायरेक्ट। तो गाइस वेन डायग्राम टू वेरिएबल वाले आपको एन मैट में, स्नैप में, सी मैट में, इन सब में मिल जाता है, इवन टेस्ट में भी मिल सकता है, बट कैट में टू वाला आया था 2019 में, बट इट वॉज विद ज्यादा नंबर ऑफ वेरिएबल्स और कंडीशन बहुत ज्यादा थी, तो आपको उसमें मल्टीपल टू वाले बनाने पड़े थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी टू वाले है हमारा, इन क्लास ऑफ 95 स्टूडेंट्स 40 प्ले क्रिकेट। अब एन ऑफ सी 40 हो गया, एन ऑफ फुटबॉल कितना हो गया 50 हो गया, और दोनों का इंटरसेक्शन एन ऑफ सी इंटरसेक्शन एफ आपका हो गया 10, और कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जो दोनों नहीं खेलते। अगर अब आप वेन डायग्राम बनाए फटाफट से, सी एफ करेक्ट, अब ये वाला हो जाएगा 10, अब क्रिकेट वाले कितने थे 40, तो यहाँ पे बचे 30, ये वाले 50 थे यहाँ बचे 40। अब जब अगर आप एन ऑफ सी यूनियन एफ निकालते हैं वेन डायग्राम से, ये डायरेक्ट हो जाएगा 30 प्लस 40 प्लस 10 कितना हो गया 80, टोटल बचे 95 खेलने वाले 80, तो जो बचे कुछ नहीं करते जो नन की कैटेगरी में जाएंगे वो 95 माइनस 80 हो जाएगा आपका, वो हो गया 15। हाउ मेनी स्टूडेंट्स प्ले ओनली फुटबॉल। अब फटाफट फटाफट हम अपना आंसर कर सकते हैं, जैसे फुटबॉल वाले कितने हो गए 40, एटलीस्ट वन गेम। अब एटलीस्ट वन गेम में क्या होता है, एटलीस्ट वन गेम का मतलब हो गया एक और दो दोनों काउंट हो गए, 40 प्लस 10 प्लस 30 तो आपका आएगा 80। ओनली क्रिकेट वाले कितने हो गए 30, ये भी डायरेक्ट आ गया। हाउ मेनी स्टूडेंट्स प्ले एग्जैक्टली वन गेम, अब इसमें ओनली क्रिकेट ओनली फुटबॉल काउंट करेंगे
और जो कुछ नहीं खेलते हैं वो हमारे कितने हैं 15, जो नन की कैटेगरी में। तो ये वाला क्वेश्चन भी काफी सिंपल था एज कंपेयर टू नहीं बिलोंगिंग टू नहीं। अब मेन क्वेश्चन अब आता है थ्री वेरिएबल वाला, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन स्कूल हु लाइक्स पिज्जा बर्गर एंड सैंडविचेस 80 स्टूडेंट लाइक ऑल द थ्री। अब देखो तीन कैटेगरी हो गई, पिज्जा बर्गर और सैंडविच, ठीक है। हम यहाँ पे लिख लेते हैं, हम सॉल्व भी करेंगे सीधा, पिज्जा बर्गर और सैंडविचेस, पिज्जा बर्गर और सैंडविचेस, इसको पी से डिनोट करते हैं, इसको बी से, इसको एस से, ठीक है। जैसे जैसे हम अपना क्वेश्चन करेंगे पिज्जा बर्गर सैंडविच वाला, डायरेक्ट आंसर आता जाएगा। अब फर्स्ट क्वेश्चन में देखो, जो हमारा फर्स्ट पॉइंट है, 18 स्टूडेंट लाइक ऑल द थ्री एंड 14 स्टूडेंट लाइक नन। मुझे नन पहले ही मिल गया, क्लास में जितने भी बच्चे होंगे उसमें से नन 14 है और तीनों का इंटरसेक्शन है 18, करेक्ट। 18 स्टूडेंट लाइक ऑल द थ्री, नाइस। आगे बढ़ते हुए, देर आर 200 स्टूडेंट्स इन टोटल। चलो अब हमारे पास टोटल भी आ गया 200, तो इन सब का जो यूनियन होगा पी यूनियन बी यूनियन एस, वो हो जाएगा 200 माइनस 14, वो आपका आ जाएगा 186, ठीक है। अब आगे बढ़ते हुए, देर आर 200 स्टूडेंट एंड 28% ऑफ देम लाइक ओनली पिज्जा। 28% ऑफ देम मतलब टोटल का 28%, तो इनटू 28/100 अगर हम करते हैं तो ये आएगा 56। तो पिज्जा वाले, ओनली पिज्जा वाले कितने आ गए 56, ये मिल गया, ठीक है। आगे 30 स्टूडेंट लाइक बोथ पिज्जा एंड बर्गर, 30 स्टूडेंट लाइक पिज्जा एंड बर्गर मतलब ये पूरा जो रीजन था वो हमारा कितना था 30, तो ये वाला कितना आएगा 12। And 50% of them and 50% of all students like pizza. 50% of all students का मतलब है कि अगर हम पूरा पिज्जा का काउंट देखेंगे तो वो आएगा 55/100 इंटू 200, या गया 110, ये कितना हो गया 30/86, तो ये लास्ट वाला कितना आ जाएगा 24, करेक्ट। नेक्स्ट, यहां तक हमारी स्टोरी डन। नेक्स्ट, the number of students who like both burger and sandwiches but not pizza is 25% of the number of students who like both pizza and sandwiches. अब यहाँ पे relation आ जाता है, ठीक है, कि जो ये वाला region है, ये वाला only pizza and sandwiches वाला, ये इसका 25% है। अब इसका 25% निकालते हैं, तो 25% ऑफ 24 कितना आएगा 6, तो ये भी मिल गया 6 आ गया। अब हमारा कौन सा रह गया, ओनली बर्गर रह गया और ओनली सैंडविचेस रह गया। अब देखते हैं इसके बीच में कोई रिलेशन है कि नहीं। द रेशियो ऑफ नंबर ऑफ स्टूडेंट हु लाइक ओनली बर्गर टू दैट ओनली इज ये, तो हम ऐसा करते हैं ओनली बर्गर को 4x मान लेते हैं, ठीक है, ओनली बर्गर ही है ना 4x, यस 4x 3x, इसको 4x ले लो, इसको 3x ले लो। अब इन सबको जब ऐड करेंगे तो इट शुड बी इक्वल टू 186, करेक्ट। 56 प्लस 12 प्लस 18 प्लस 24 प्लस 6 प्लस 7x इज इक्वल टू 186। अब इस पूरे को सॉल्व करते हैं तो 7x हमारा आता है 70, क्योंकि ये तो 110 है, 110 में 6 जोड़ेंगे तो 116, 70x आ गया 10, तो ओनली बर्गर वाले हो गए 40 और ओनली सैंडविच वाले हो गए 30, करेक्ट। 40 और 30 यहां से निकल गए, तो हमारा वेन डायग्राम में पूरा सॉल्व हो गया इजीली। अब क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा है पहला, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु लाइक सैंडविचेस एंड द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु लाइक बर्गर। उन स्टूडेंट्स के बारे में हमें बताना है जिनको सैंडविचेस, डिफरेंस बताना है सैंडविचेस और बर्गर वाले,
अब सैंडविचेस का टोटल कर लेते हैं और बर्गर का भी टोटल कर लेते हैं, 40 + 30 76 आ रहा है। एटीन थर्टी 48 78 आ रहा है। अब इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, 78 माइनस 76 डायरेक्ट देखोगे तो 2 आ गया, ठीक है। फिर व्हाट इज द रेशियो ऑफ नंबर ऑफ स्टूडेंट हु लाइक ओनली पिज्जा टू द नंबर ऑफ स्टूडेंट हु लाइक ओनली बर्गर। ओनली पिज्जा और ओनली बर्गर, ओनली पिज्जा वाले हमने देखे थे कितने थे, 56, और ओनली बर्गर वाले 40। 8 7 8 5 था, तो हमारा आंसर हो गया ए, 7:5 गाइस, ठीक है। व्हाट इज द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु लाइक एटमोस्ट वन आइटम। एटमोस्ट वन का मतलब क्या हुआ, अब जब एटमोस्ट की बात होती है वन, तो इसमें काउंट होगा जीरो एंड वन वाला। अब जीरो वाले तो हमें क्वेश्चन में शुरू में दे दिए थे, जीरो वाले कितने थे, 14 स्टूडेंट्स लाइक नन, ठीक है, प्लस बाकी के जोड़ने पड़ेंगे। अब बाकी के कितने जोड़ने पड़ेंगे, ओनली वन वाले 56 40 और 30 126, ये कितना हो गया 140। व्हाट परसेंट ऑफ ऑल स्टूडेंट्स लाइक एटलीस्ट टू आइटम्स। एटलीस्ट टू वालों को जोड़ेंगे। अब एटलीस्ट टू का मतलब क्या होगा, अगर हम अपना क्वेश्चन देखें उसने पूछा हमसे एटलीस्ट टू, एटलीस्ट टू का मतलब होगा 2 + 3, तो 12 18 6, ये 30 30 60, 60/200 × 100, तो आपका ये आएगा 30%। तो इसका लास्ट क्वेश्चन हमारा डेटा टाइप था, तो इसका आंसर आ गया 30%। डन। नेक्स्ट अब हमारा सेकेंड क्वेश्चन है, देर आर 600 पीपल इन अ कॉलोनी। इसका भी तीन आपका तीन वाला भी केस है। टोटल नंबर ऑफ पीपल पता है, टेलीग्राफ है, गार्जियन है, न्यूयॉर्क टाइम्स है। फटाफट से वेन डायग्राम बनाते हैं। टोटल 600 टेलीग्राफ, न्यूयॉर्क टाइम्स एंड गार्ड, कौन सा था हमारा लास्ट न्यूज़पेपर, गार्जियन, ठीक है, और नन का भी हमें नंबर पता है। अब नन वाले कितने हैं वो देखते हैं। 74 पीपल डू नॉट रीड एनी ऑफ द न्यूज़पेपर, तो नन हमें शुरू में मिल गया 74, तो इसका मतलब है जो हमारा वेन डायग्राम का यूनियन होगा वो हमें इजीली मिल जाएगा। तो इन सब का जो यूनियन होगा, सपोज करो दिस इज टेलीग्राफ, दिस इज न्यूयॉर्क, दिस इज गार्जियन, ठीक है। अब इन सबका यूनियन हमें कैसे मिल जाएगा, 600 माइनस 74 विच इज 526, करेक्ट, ये आ गया। अब आगे चलते हैं। 186 पीपल रीड ओनली द टेलीग्राफ आउट ऑफ 326 पीपल। 186 पीपल आउट ऑफ द 326 पीपल, अब इसको कैसे किया जाए, सॉरी गाइस, अब सपोज करो इसको नाम दे देते हैं भाई हम ए बी सी डी वाला, तो हमारा काम थोड़ा सा आसान हो जाएगा। कैसे, ए बी सी डी
जी करेक्ट, और इसको हम एच बोल देते हैं। तो हमारे पास ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी प्लस ई प्लस एफ प्लस जी जो होगा वो आएगा 5 2 6 करेक्ट। ठीक है, अब हमारा जो क्वेश्चन है, 186 पीपल रीड ओनली द टेलीग्राफ आउट ऑफ 326 पीपल, हु रीड द टेलीग्राफ। टेलीग्राफ में है ए बी डी ई, टेलीग्राफ में है हमारा ए बी डी ई। तो ए प्लस बी प्लस डी प्लस ई ये हमें दे रखा है 326, और इसमें से ए हमें दे दिया है 186। तो बी प्लस डी प्लस ई जो होगा वो हमें मिल गया 140। बी प्लस डी प्लस ई हमें कितना मिल गया 140। 68 पीपल रीड द गार्जियन एंड द न्यूयॉर्क टाइम्स, 68 पीपल रीड द गार्जियन एंड द न्यूयॉर्क टाइम्स। ये गार्जियन है, ये न्यूयॉर्क टाइम्स है, इसका मतलब डी प्लस एफ हमें कितना मिल गया 68। डी प्लस एफ हमारा कितना हो गया 68। ठीक है, 62 पीपल रीड ओनली द टेलीग्राफ एंड द न्यूयॉर्क टाइम्स, इसका मतलब है बी हमें मिल गया, बी हमें मिल गया 62। ठीक है, बी भी हमें मिल गया, रीड द गार्जियन एंड द न्यूयॉर्क टाइम्स ये हो गया। एंड 146 पीपल रीड द गार्जियन, गार्जियन जो पूरा पढ़ने वाले हैं, अब गार्जियन जो पूरा पढ़ने वाले हैं वो कौन करोगे, डी ई एफ जी, डी प्लस ई प्लस एफ प्लस जी, दैट इज इक्वल टू 146 करेक्ट। अब देखो बी तो हमें यहां से मिल गया 62, तो डी प्लस ई हमें मिल जाएगा। बी अगर 62 है तो हमारा डी प्लस ई कितना होगा, 62 माइनस कर देते हैं, 10 में से 2 गया 8, और ये आ गया 10 में से अगर 2 जाता है 8, तो 13 6 78। डी प्लस ई ये रहा, डी प्लस एफ वो है। ठीक है, तो अगर दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दें या ऐड कर दें तो हमारे पास एक और वैल्यू आ सकती है, करेक्ट, या ई और एफ के बदले डी की वैल्यू पुट कर दी जाए। सपोज करो हम यहाँ से एफ निकाल लेते हैं, कितना आएगा 68 माइनस डी, यहाँ से ई निकाल लेते हैं वो आएगा 78 माइनस डी। डी प्लस 68 माइनस डी प्लस 78 माइनस डी प्लस जी इज इक्वल टू 146। 146 ये आ गया, डी से डी कट गया, यहाँ से पता चल गया डी इज इक्वल टू जी आएगा, डी और जी एक दूसरे के इक्वल आएंगे। ठीक है, डी इक्वल टू जी आ गया, आगे बढ़ते हैं, डी इक्वल टू जी आ गया है, और अब हमारे पास कौन सी मिसिंग वैल्यू है, सी भी मिसिंग है फिलहाल। तो अब हमें सी निकालना है, अगर सी निकालना है तो हमें 526 में से इन सबको माइनस कर देते हैं। चलो हाउ टू कैलकुलेट सी, सी इज इक्वल टू 526 माइनस ए प्लस बी प्लस डी प्लस ई, ए प्लस बी प्लस डी प्लस ई प्लस एफ प्लस जी। अब अगर हम इसमें सारी वैल्यूज डालते हैं अपनी तो हमको सी कितना आएगा, 526 माइनस ए तो हमें पता है 186 है, बी पता है 62 है, डी ई एफ जी अगर डी ई एफ जी की वैल्यू डालें तो वो कितनी आ रही है 146। डी एफ जी तो हमारे डायरेक्ट भी आ गया है, 146 है गार्जियन वाला नंबर। ठीक है, अगर हम अब इसको माइनस कर दें तो जो हमारा आएगा 186 प्लस 8 14 8 9 9 6 15 9 6 15 15 बचा 19 3 1, तो सी आ गया हमारा 132। हमारे पास सी भी आ गया 132। मेरे ख्याल से जितनी कैलकुलेशन थी वो हो गई है, बी सी आ गया, डी अननोन है, जी डी के बराबर है, एच पता है, ई और डी
बाकी रिलेशन एग्जिस्ट करते हैं। अब क्वेश्चन देखे जाए, हाउ मेनी पीपल ओनली रीड द गार्जियन। ओनली रीड द गार्जियन मतलब जो हमें जी निकालना था वो हम नहीं निकाल सकते, तो द आंसर इज कांट बी डिटरमाइंड। ठीक है, हाउ मेनी पीपल रीड ओनली द न्यूयॉर्क टाइम, जो कि अभी हमने निकाला था सी न्यूयॉर्क टाइम वाला, तो ये हमारा आया है 132। हाउ मेनी पीपल रीड द टेलीग्राफ एंड द गार्जियन बट नॉट द न्यूयॉर्क टाइम्स इफ इट इज गिवन दैट 10 पीपल रीड ऑल द थ्री न्यूज़पेपर। अगर 10 पीपल रीड ऑल द थ्री न्यूज़पेपर, तो अगर 10 पीपल रीड ऑल द थ्री मतलब डी 10 हो गया, डी हमारा 10 हो गया, अगर डी 10 हो गया तो ई e हमारा कितना आ जाएगा 68। क्वेश्चन में पूछा है रीड टेलीग्राफ एंड द गार्जियन, टेलीग्राफ एंड द गार्जियन तो हमें ई e ही पूछा है, तो आंसर हमारा डायरेक्ट कितना हो जाएगा 68 हो गया, तो ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। नेक्स्ट ओके, अ सर्वे वाज कंडक्टेड अमंग सम पीपल, इट वाज फाउंड दैट 30 पीपल वॉच डीसी, मतलब कोई चैनल होगा नेक्स्ट तीन चैनल है हमारे डीसी स्टार वर्ल्ड बीबीसी, चार हो गए ना, एक तो डीसी हो गया, एक स्टार वर्ल्ड हो गया, एक बीबीसी हो गया और एक साउथ न्यूज हो गया। ओके, चार चैनल है हमारे। तो अगर अब ये आ गया फोर वेरिएबल वाला, अब फोर वेरिएबल का क्वेश्चन के साथ हम पूरा समझ लेंगे कि डायग्राम कैसे बनेगा या कैसे सॉल्व होगा। ठीक है, अब चलो लेट्स स्टार्ट विद दी क्वेश्चन एंड इसका डायग्राम बनाना पड़ेगा सबसे पहले, देखते हैं हमारे पास नेक्स्ट इस पे जगह है कि नहीं। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास है डीसी चैनल है पहला, देन हमारे पास दूसरा चैनल है स्टार वर्ल्ड, तीसरा चैनल जो हमारा है वो है बीबीसी और साउथ न्यूज, चार चैनल है, तो चार वाला वेन डायग्राम भी बनेगा बीबीसी और साउथ न्यूज। ठीक है, अब चार वाला वेन डायग्राम बनाने जाते हैं। दो दो हो गए, चार हो गए। अब इसको नाम दे देते हैं डीसी, हमारा 330 है। ठीक है, दूसरा स्टार वर्ल्ड ले लेते हैं एसडब्ल्यू से, इसमें भी 330 लोग हैं। फिर बीबीसी है, उसमें 315 पीपल एंड साउथ न्यूज इनसे दिखा देते हैं 285 लोग हैं। करेक्ट, अब क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हम the number of people who watch each combination of three channels is 40. Each combination of three channels, तीन चैनल वाले कॉम्बिनेशन कहां पे देखेंगे आप? देखो, एक तो ये रहा, सेकेंड तीन चैनल, तीन चैनल कैसे? देखो डीसी डीसी एसडब्ल्यू यहां पर कॉम्बिनेशन, फिर यहां पे भी तीन चैनल का कॉम्बिनेशन होगा 40 40। डन,
पहला काम डन, द नंबर ऑफ पीपल हु वॉट ओनली डीसी एंड बीबीसी, डीसी एंड बीबीसी इज 50, डीसी का है ये रहा, बीबीसी का है, तो इन दोनों का इंटरसेक्शन यहाँ पे हो गया 50, ठीक है। सिमिलर वे में डीसी 80 पीपल वॉट ओनली डीसी, तो ओनली डीसी वाले कितने हो गए 80, वो यहाँ पे आ गया, ठीक है। सॉरी 100 पीपल वॉच ओनली स्टार वर्ल्ड, स्टार वर्ल्ड का ये रहा, ये हो गया 100। 90 पीपल वॉच ओनली बीबीसी, बीबीसी वाले अब 90 पीपल वॉच ओनली बीबीसी, ये कितना हो जाएगा 90 साउथ न्यूज, एंड 70 पीपल वॉच ओनली साउथ न्यूज, तो ये वाला हो गया 70, ठीक है। और 30 पीपल वॉच ओनली बीबीसी एंड साउथ न्यूज, तो ये वाला जो इंटरसेक्शन है ये भी हमें दे दिया है 30, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ वैल्यूज मिसिंग है, और 10 पीपल वॉच ऑल द फोर चैनल्स, तो ये हमें 10 दे दिया। अब हमारे पास कौन सा मिसिंग है, ए, इसको मान लेते हैं बी, और इसको मान लेते हैं सी, ये मिसिंग है, ठीक है। ऑलमोस्ट सारी वैल्यूज है बट ये मिसिंग है। अब हमें ए प्लस बी प्लस सी ढूंढना है कि कितना होगा। वैसे अगर डिस्कवरी वाले 330 हैं तो इन सब का सम 330 के बराबर आना चाहिए, करेक्ट। और एक और मिसिंग है डी, मगर ये 315 के बराबर है, तो डी भी आसानी से निकल जाएगा। अगर हम इन सबको ऐड करें, इफ विल ऐड बीबीसी वाले सारे, बीबीसी वाले सारे हैं 315, बट 315 इक्वल किसके होगा, 50 प्लस 40 प्लस 90, 50 प्लस 40 प्लस 90 प्लस डी प्लस 90 इज इक्वल टू 315, 50 प्लस 40 90 180 270, तो जो आपका डी आया है तो वैल्यू रह नहीं गई और 30 रह गई ये वाली, ठीक है। और 30 ऐड कर देते हैं, तो डी प्लस 300 इज इक्वल टू 315, तो आपका जो डी आया है वो यहां से कितना निकल जाएगा 15, तो ये भी मेरा आ गया 15। अब आती है ए प्लस बी की बारी, ए प्लस बी हम 330 से निकाल सकते हैं। अब देखो 80 15 130 170 170 प्लस 90 260 ये है 330, तो 330 इज इक्वल टू ए प्लस बी प्लस 270, 270 और 260 80 50 30 180 170 260, तो जो आपका a प्लस बी होगा वो 70 आ जाएगा, करेक्ट। अब यहां से मेरा a प्लस बी आ गया, अब ऐसे ही मेरा a प्लस सी भी आ जाएगा। अब मैं स्टार वर्ल्ड का देखूंगा तो मेरे को a प्लस सी मिल जाएगा, a प्लस सी कितना आ रहा है, a प्लस सी मेरा आएगा 100 प्लस 40 140, 140 प्लस 40 180, 220 235, 330 में से 285, a प्लस सी कितना आ गया 85। अब यहां से b प्लस सी निकाल लो, b प्लस सी 285 में से सबको माइनस कर देंगे, तो b प्लस सी आपका आएगा 70 30 100 180 180 और 230, 230 माइनस कर दो तो b प्लस सी आपका आ रहा है 55। अब a प्लस सी b प्लस सी और a प्लस बी 1 2 और 3 adding 1 plus 2 plus 3 gives 2a plus b plus c is equal to 210, so a plus b plus c कितना हो गया आपका 105 हो गया। अब a plus b मुझे पता है 70, तो c कितना आ जाएगा, using this we can get c as 35, c 35 है तो b कितना आएगा 25 और a कितना आएगा 50। आ गया, सारी वैल्यूज निकल गई। गाइस गो फॉर द क्वेश्चन नाउ, हाउ मेनी पीपल वॉच ओनली डीसी एंड स्टार वर्ल्ड, डीसी एंड स्टार वर्ल्ड हमने निकाला ही है ए, कितना आया हमारा ए 50। हाउ मेनी पीपल वॉच बीबीसी बट नॉट डिस्कवरी,
अब बीबीसी देखते हैं बट डिस्कवरी नहीं देखते। अब बीबीसी और डिस्कवरी वालों में क्या रिलेशन होगा? बीबीसी और डिस्कवरी तो ये आ गया 90-30, 40-50, 90-30, 120, 160 और 10, 175 आएगा इसका आंसर। नेक्स्ट, हाउ मेनी पीपल वॉच एग्जैक्टली टू चैनल्स? हाउ मेनी पीपल वॉच एग्जैक्टली टू चैनल्स? हाउ मेनी पीपल वॉच एग्जैक्टली टू चैनल्स? अब दो चैनल वाले देखने, दो चैनल वाले में ए और बी और बाकी उनको भी ऐड करना पड़ेगा ना, दो चैनल वाले तो बहुत सारे हो गए। दो चैनल वाले में कौन कौन से होंगे? ये है दो चैनल, ये है दो चैनल, ये भी दो चैनल है, ये भी दो चैनल है। अगर इनको ऐड करते हैं तो 50, ये भी दो चैनल है और ये भी दो चैनल है, तो 50-50, 100-30 और बी सी डी की वैल्यू ऐड कर दो, टोटल मिला के आपके आ जाएगा 200 के आसपास है, 211 इसका आ जाएगा एग्जैक्टली टू का 200। हाउ मेनी पीपल टुक पार्ट इन द सर्वे? टुक पार्ट इन द सर्वे का आंसर है सिंपल, सबको ऐड कर दो, जो भी हमारे वेन डायग्राम का नंबर है, वी हैव टू ऐड ऑल दीज वैल्यूज, 80, 150, 80, 30, 230, 230, 420, 420 और 100, 520, 520, 610। ओके, जो पूरा का पूरा इनका सम आएगा वो आएगा 710 पीपल टू पार्ट इन द सर्वे। तो ये था हमारा वेन डायग्राम वाला, फोर वेरिएबल वाला। अब एक और क्वेश्चन करते हैं फोर वेरिएबल वाले, ये वाला, एंड दिस विल बी अवर लास्ट सेट, देन वी विल बी फिनिशिंग ऑफ दिस सेशन गाइस। इसमें फोर वेरिएबल वाला है, सोप की बात हुई हुई है, चार डिफरेंट टाइप के सोप्स हैं, उनके ऊपर हमारा क्वेश्चन लाइक करता है। ठीक है, टोटल सबसे पहले हम अपना नेक्स्ट शीट खा लिए, फिर से हम अपनी वैल्यू नोट कर लेते हैं सारी। टोटल हमें पता है कितना है, 800। डव एक सूप था जो स्टार्टिंग में लिखा हुआ था, डव है पियर से, लक्स है पेरल है, डव लक्स पियर्स और पेरल। आई थिंक वी हैव द नंबर आल्सो फॉर देम, डव एंड लाइक फोर प्रोडक्ट ईच पार्टिसिपेंट के बना, तो फोर प्रोडक्ट नंबर ऑफ पीपल को लाइक पेरल इज 450। पेरल सबसे पहले थे, इसका वेन डायग्राम भी बना लेते हैं, एक दो तीन चार, यहाँ पे इंटरसेक्शन वाला एक पोर्शन आएगा वो हम बाद में कर लेंगे। अब ये वाला है डव, ये वाला है पियर्स, ये वाला है लक्स और ये वाला है पेरल। हमारे पास इनके नंबर भी हैं, जैसे पेरल का हमें बताया, हमने अभी पढ़ा था 400 एंड समथिंग, 450, 270 और 325 दे रखा है, 450 पेरल, 270 लक्स, 325 डव दे रखा है। बस लेट स्टार्ट नाउ यूजिंग दी कंडीशन। 100 लाइक ओनली पियर्स, पियर्स का है ओनली वाला, ये रहा पियर्स और पेरल है, तो ये वाला तो हमें पता ही, ये 100 है। 50 लाख ओनली लक्स एंड 90 लाख ओनली पेरल। ओके, ये लक्स 50 और 90 पेरल, डन। 50 लाख ओनली डव एंड पियर्स, तो 50 लाख ओनली डव एंड पियर्स ये वाला, और इसका इंटरसेक्शन देखते हैं दिया है कि नहीं। 60 लाख ओनली डव एंड लक्स, ओके डव एंड लक्स 60 ये रहा, 90 लाइक डव
only Dove and Pirel. 90 लेग ओनली डव एंड पिरेल, तो डव एंड पिरेल यहाँ पर आके मैच करेंगे 90. ओके और देखते हैं. Fifteen like Dove, Lux and Pirel यहाँ पे आ गया. Similarly और देखते हैं. 25 like only Pirel, Lux and Pirel. Pirel, Lux and Pirel 25 किया गया. 20 like only Dove. ओके पढ़ना पड़ेगा फिर से. 20 लाइक डव पियर एंड लक्स, डव पियर एंड लक्स ये रहा 20. 30 लाइक ओनली पियर एंड लक्स ये वाला आ गया 30. ऑल वाला मिसिंग है अभी तक, देखते हैं. 60 लाइक ओनली लक्स एंड पिरेल, 90 लाइक ओनली डव एंड पिरेल, 50 लाइक 90 लाइक ओनली पिरेल. ओके ये नंबर भी मिल गया. ये वाला नंबर कितना है देखते हैं. पियर्स और ये वाला नंबर देखते हैं. ओके ये वाला नंबर है हमारा 120. तो हमारे पास ये मिसिंग है ए बी और सी, हमें ये तीनों ढूंढना है. ओके बी इजीली मिल रहा है और यहाँ पे इनका लक्स और पिरेल का इंटरेक्शन है 60. अगर अब हमें बी ढूंढना है तो हमारे पास लक्स का पूरा नंबर है कितना है 270. 60 20 अगर हम लक्स अगर हम बी को ढूंढने जाते हैं तो बी कितना होगा 270 माइनस ऑल दीज वैल्यूज. अब 270 माइनस ऑल दीज वैल्यूज इज 60 20 80 30 110 160 220 220 42 60. तो वो आ गया 10. अब बी आ गया 10. अब पिरेल के नंबर में से सी ढूंढ सी के लिए हम क्या करेंगे 450 में से सबको माइनस कर देंगे. 15 10 25 50 110 200 से 24 10 कितना आ गया 40. लास्ट सी भी आ गया. अब हमें डब हमारे पास डब का नंबर भी है कि डब कितना है टोटल 325. सी ढूंढना है सबको माइनस कर दो 325 में से. तो अब ए ढूंढना है तो 325 माइनस 60 50 110 110 और 20 130 130 145 235 और बी कितना आया था 10 245. तो डायरेक्टली वो कर दो तो बी 60 और 20 80 130 130 और 90 220 220 260 285 तो ये आ गया 40. ए भी आ गया 40. अब हमारे क्वेश्चंस बात है हाउ मेनी पीपल लाइक डव एंड पियर्स बट नॉट लक्स. डव एंड पियर्स बट नॉट लक्स ये तो डायरेक्ट है. तो 50 प्लस 40 90 हो जाएगा. इसका आंसर आ गया 90 क्योंकि इसमें पिरेल वाला भी ऐड होगा. डव एंड पियर्स बट नॉट लक्स तो 9 ये नंबर भी आ जाता है. नेक्स्ट हाउ मेनी पीपल लाइक एटलीस्ट टू प्रोडक्ट. तो इसमें 2 3 4 वाला सारा काउंट होगा. 2 3 4 वाला सबको ऐड कर दो.
हाउ मेनी पीपल लाइक एटलीस्ट जो 2 3 4 सारा ऐड कर देते तो कितना आंसर आएगा? ट्वेंटी आना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि ओनली वन वाला माइनस कर दो, ओनली वन वाला कितना आया 40, 100, 140, 140 प्लस 140, 280, 800 में से 280 माइनस करेंगे तो 5, ठीक है डन। हाउ मेनी पीपल लाइक नीदर डव नॉर पियर्स? नीदर डव नॉर पियर्स तो ये वाले जो बचते हैं, नीदर डव नॉर पियर्स तो 200 हो जाएगा, इसका आंसर आएगा 200। हाउ मेनी पीपल लाइक इधर लक्स और पेरिल? अब हमें ढूंढना है द नंबर ऑफ पीपल हु लाइक इधर लक्स और पेरिल। लक्स और पेरिल में 270 है और पेरिल, तो इसका आंसर है 610 आपका Done. So, thank you guys for attending the session. And please hit the like button, subscribe to the channel Academy Catalyst, and we'll be continuing with more interesting sessions. Thank you.